हेलो एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ हमारा राजस्थान सक्षम राजस्थान। तो आज के इस लाइव सेशन में हमारे साथ हैं अंकिता शर्मा, जो कि रनर अप मिस इंडिया व्हीलचेयर 2017 रह चुकी हैं। अंकिता, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस लाइव सेशन में। थैंक यू। जीवन के अहम पड़ाव पर आपको एक लाइव शेकिंग एक्सीडेंट का सामना करना पड़ा, जिसने सब कुछ बदल दिया, लेकिन आपने इस बाधा को अपने सपनों के बीच नहीं आने दिया। 15 साल की उम्र थी जब आपके साथ ये एक्सीडेंट हुआ, तो इस सफर में आप कई लोगों को प्रेरित भी करती रही। जानना चाहेंगे आपसे कि कैसे हुआ ये। सो एज यू टोल्ड, आई वाज 15, मैं 15 साल की थी एंड आई जस्ट फिनिश्ड माय 9th स्टैंडर्ड, एंड ऑफ कोर्स 10th बोर्ड होते हैं एंड वी आर ऑल लाइक कंसर्न्ड कि अब next year board and this is the first time you give the boards. So it was right after summer holidays and just an usual day, and I went for my cousin's wedding reception, and that's when this happened. As suddenly a branch of tree fell on me, and from that the journey of sitting in a wheelchair from past 11 years has started. So it's been more than 11 years and I'm still on wheelchair, but I'm more comfortable, more confident and more successful. Ankita, accidents hum sabhi ke saath kabhi na kabhi kisi na kisi waqt ho sakte hain, lekin aapka safar unusual, different isliye hai kyunki aap reh chuki hain runner up Miss India wheelchair, matlab ek pageant aapne disabled hote hue aapne jo jeeta hai wo ek bahut badi upalabdhi, bahut bada achievement hai. तो आपसे जानना चाहेंगे कि क्यों लगा आपको कि आपको इस पेजेंट में पार्टिसिपेट करना चाहिए? सो इट्स नॉट लाइक दैट आई वांटेड टू गो फॉर मिस इंडिया और एनीथिंग फ्रॉम माय चाइल्डहुड. वी ऑल आर फैसिनेटेड बाय एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री एंड फैशन इंडस्ट्री. वी लव लाइक ड्रेसिंग अप एंड ऑल दैट. सो इट्स लॉन्ग आफ्टर माय इंसिडेंट दैट आई सॉ वन पोस्ट ऑफ मिस वर्ल्ड that was happening in Poland that time, and I was very intrigued. Like I was curious. I never heard of this thing. Okay, we all heard about Miss India Femina, Miss India, but we never heard of Miss India wheelchair, that there's something aisa bhi kuch hota hai. So I was very intrigued and I was curious, and I so wanted to go for Miss World. But then of course I thought उसका प्रोसीजर भी कुछ इसी अकॉर्डिंग होता होगा, दैट यू हैव टू गो फॉर मिस इंडिया फर्स्ट एंड देन यू कैन गो फॉर मिस वर्ल्ड. सो आई सर्च्ड एंड आई सॉ दिस दैट देयर इज मिस इंडिया व्हीलचेयर दैट वाज हैपनिंग इन मुंबई दैट टाइम. सो आई टोल्ड माय फ्रेंड जस्ट यूजुअल डे, एंड आई वाज सिटिंग एट हर होम एंड आई टोल्ड हर दैट लुक आई सॉ दिस एंड आई विश आई कुड गो, लाइक आई वांटेड टू गो, एंड शी लिटरली बूस्टेड मी लाइक यू आर प्रिटी एंड ऑफ कोर्स यू विल वर्क हार्ड एंड देन यू विल गेट समथिंग. आई थिंक यू शुड एक्सपीरियंस दिस. एंड आई टोल्ड हर ओके लेट्स डू दिस एंड वी सेंट लाइक she sent my entry literally, and after 2 days I received an email saying that I have been shortlisted, and I was shocked because that wasn't like I was not thinking that I will get shortlisted. I was just wanted to try, and because I never went for such big thing, I never thought that I will be going there, because somewhere in my mind, in my heart, that I was like a little bit like not comfortable with going on such platform and speaking about me, though I wanted to, but I didn't thought that I could do it. Then I got shortlisted and I didn't told my parents for a few days. Then I told them that this happened and I sent my entry, and now they have shortlisted me and I wanted to go. So they all like, yeah, you should try. Like they first supported me with all their heart, and suddenly there was a gap for this Miss India. Like I sent my entry in May, I think, and this was about to happen in October, right after Diwali. So my father is like keep switching between if you wanted to go, go, if you don't want to go. So like usual parents. And then in between I started earning. I started my first job, work from home, and then I had money. So I was more confident and I said,
let's just book me and my mother's ticket and just flew to Mumbai. Let's experience this. And I went there and it was so amazing, most amazing day of my life. And there were four rounds and there were so many talented girls. Bahut hi amazing. I never thought I would stand a chance, though I had confident in me. I was confident. I worked hard. I somehow managed my own costume, my own makeup. And there were people, there were girls who are like hiring professional makeup artists and doing all. So I was a little bit disheartened in the green room, but I thought, okay, I look pretty. And I helped few to just get their makeup done and all that. So I gave my first introduction round and then there were 2-3 rounds more and we were all in the green room and I was like, okay, let's see if something happens. And suddenly they called me on stage and I was told that I'm runner up. This is the most amazing thing in my life and started all right after that I have on such platform talking to you. So yeah, that's the amazing thing. So this was your normal लड़की से मिस इंडिया व्हीलचेयर रनर अप तक पहुंचने का, इस पेजेंट के बाद, इस उपलब्धि के बाद किस तरह से आपको मोटिवेशन मिला आगे बढ़ने का, इसको आपको इंकरेजमेंट कैसे मिला आगे? सो क्योंकि मेरे पास ये टाइटल था और मेरे पास एक आवाज थी जो हमेशा से थी, पर क्योंकि मैं ज्यादा लोगों तक नहीं पहुंच सकती थी, अब क्योंकि मेरे पास ये टाइटल है तो मैं अब ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपनी बात पहुंचा सकती हूँ. तो मैं हमेशा से ये बातें कहना चाहती थी पर मुझ में वो कॉन्फिडेंस नहीं था. तो आई थिंक इस टाइटल की वजह से मैंने खुद को प्रूव करा और अब मैं जो भी कहती हूँ लोग सुनते हैं. और ये मेरी जो बेसिक प्रॉब्लम्स है ये सबके लिए ही है. और आई थिंक किसी को तो कहना बहुत इम्पोर्टेंट है जो हम इंफ्रास्ट्रक्चर में फेस करते हैं या फिर हम अपनी डे टू डे लाइफ में जो भी इश्यूज फेस करते हैं. तो मुझे लगता है कि उनको कहना, उनको पॉइंट आउट करना बहुत इम्पोर्टेंट है. और क्योंकि अब मेरे पास ये टाइटल है और मेरे पास ये आवाज़ है तो मैं चाहती हूँ कि मैं उसका सही तरह से इस्तेमाल करके मेरे जैसे लोगों के लिए, मेरी कम्युनिटी के लिए कुछ कर पाऊँ. सो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं आगे बढ़ती हूँ और इस बारे में और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जागरूक करने की कोशिश करती हूँ. बिल्कुल सही कहा अंकिता आपने कि हम सबके साथ में कहीं ना कहीं सिचुएशंस, प्रॉब्लम्स सब होती हैं, लेकिन आप जिस जगह पर पहुंचे हैं वहां पहुंचने के बाद आपको जो एक मुकाम मिला है, एक आवाज मिली है, वो मुझे लगता है बहुत ज्यादा जरूरी थी. तो इस जगह पहुंचने के बाद आपको कैसे लगता है कि आप बाकियों को प्रेरित किस तरह से कर सकती हैं? आई थिंक सबसे इम्पोर्टेंट है, जो खुद के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, कि आपको, आप जैसी भी कंडीशन में हो आपको उसको एक्सेप्ट करना चाहिए. आप किसी अपनी लाइफ को किसी और की लाइफ से कंपेयर नहीं कर सकते हैं. आज मेरी प्रॉब्लम ऐसी है कि मेरी दिखती है बट वी डोंट नो कि किसी और की जिंदगी में क्या इश्यूज हैं और क्या प्रॉब्लम्स है. क्योंकि सबके अपने अपने स्ट्रगल्स हैं, सबके अपने अपने प्रॉब्लम्स हैं, बट हम किसी को किसी और की लाइफ से कंपेयर नहीं कर सकते. तो खुद को सबसे पहले एक्सेप्ट कर लेना बहुत इम्पोर्टेंट है. उसके बाद मुझे लगता है कि अगर आप अपने गोल की तरफ, अपने विजन की तरफ बिल्कुल कॉन्फिडेंट हैं और एकदम फोकस्ड हैं, तो मुझे लगता है कि कोई भी सिचुएशन आपकी लाइफ में ऐसी हो सकती है वो आपको मोटिवेट नहीं करेगी आगे बढ़ने के लिए. सबकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स होती हैं और सबकी ज़िंदगी में स्ट्रगल्स होते हैं, बट अगर आपके पास विजन है, आपके पास मोटिवेशन है और आप पॉजिटिव हैं, तो डेफिनेटली आप उसको एक दिन ज़रूर अचीव करेंगे. और आई थिंक मैं उसका एक छोटा सा एग्जांपल हूँ और आगे भी कोशिश करूंगी कि ऐसे ही लोगों को मोटिवेट कर सकूं. नहीं अंकिता, आप एक छोटा सा एग्जांपल नहीं है, आप एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एग्जांपल हैं, बहुत ही रोल इम्पोर्टेंट रोल मॉडल हैं सभी के लिए और खासकर उन लोगों के लिए जो सोच भी नहीं सकते बीइंग डिसेबल, जो व्हील चेयर पर हैं, कि उनके साथ कुछ ऐसा भी हो सकता है. तो सपने तो बहुत सारे लोग देखते हैं लेकिन उन सपनों को पूरा करने के लिए कहीं कुछ खास चीज की जरूरत होती है. आपसे जानना चाहेंगे, आई एम श्योर कि हमारे फॉलोअर्स, आपके फैंस भी जरूर आपसे जानना चाहेंगे कि वो कौन सी क्वालिटी है जिसने एक्चुअली आपको यहाँ तक पहुँचाया. मतलब वहाँ जब आप एक प्लेटफॉर्म पे खड़ी हुई थी, आप शायद तैयारी, आपको अंदाजा नहीं होगा कि ये पेजेंट्स में आप कुछ खिताब जीतने वाली है, तो वो आपकी कौन सी क्वालिटी थी खास जिसने आपको इस जगह पे पहुँचाया है?
मुझे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत अर्ली एज में, जब मेरी लगी तभी मैं बहुत छोटी ही थी, बट मैंने बहुत अर्ली एज में खुद को एक्सेप्ट कर ली, इस सिचुएशन को बहुत जल्दी एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है अब ये हो गया है और व्हीलचेयर मेरे साथ हमेशा रहने वाली है, तो अब मैं इस सिचुएशन में अपना बेस्ट क्या कर सकती हूँ। तो एक वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, मेरी ही नहीं सबकी लाइफ के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप जैसे भी हैं एक्सेप्ट करें, कोई आपको क्या बोलता है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। इफ़ यू फील यू डिजर्व दिस, यू डिजर्व दिस। और अगर आपको लगता है कि इस सिचुएशन में भी यू हैव द राइट टू फील ब्यूटिफुल, आपको हक है जैसे आप हैं वैसे सुंदर लगने का, दिखने का, किसी के भी कमेंट्स और किसी के भी रिमार्क्स से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, आपके अंदर पॉजिटिविटी होनी चाहिए और आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, वो बहुत इम्पॉर्टेंट है और वो ही आपको जिंदगी में आगे ले जाएगा। और हार्डवर्क हम सब करते हैं, अगर हम चाहते हैं किसी चीज़ को पाना चाहते हैं तो हम हार्डवर्क करते हैं, पर हमेशा हर कंडीशन में खुद को एक्सेप्ट करें और कॉन्फिडेंस रहें कि आप वो कर सकते हैं। जी अंकिता, ये तो बात हो गई कि हमें क्या होना चाहिए आगे बढ़ने के लिए, कैसे नेवर से डाई, नेवर गिव अप का एटीट्यूड। अब हम बात करते हैं हमारे आसपास के सिचुएशन की। आपको क्या लगता है कि हमारे देश में डिसेबल्ड लोगों के लिए वो कौन सी सुविधाएं हैं या क्या चेंजेस हमारे आसपास होने चाहिए ताकि ऐसे लोग सक्षम थोड़ा फील कर पाए, उन्हें लगे कि हाँ हम भी कुछ कर सकते हैं। बहुत किसी भी चेंज को लाने के लिए बहुत जरूरत है कि हमारी सोसाइटी में माइंडसेट बहुत जल्दी चेंज होना चाहिए, क्योंकि वहां ही हम सबसे ज्यादा लैग करते हैं। किसी भी इंसान को सिंपथी दिखाना करेक्ट नहीं है। आज मेरी सिचुएशन में मुझे कोई सिंपथी दिखाता है मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। हाँ, मैं उम्मीद करती हूँ कि लोग मुझे थोड़ा सेंसिटिव बिहेवियर दिखाएं, एम्पथी दिखाएं सिंपथी की जगह। मुझे बेचारा नहीं फील करना है, क्योंकि ऐसा कुछ भी काम नहीं है जो वो कर सकते हैं और मैं नहीं कर सकती हूँ। तो एक वहाँ बहुत हमारा ज़रूरी है चेंज आना। प्लस अगर हम बाहर निकल कर कहीं जाने की बात करें तो हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बड़ा मेजर इशू है, जिसके लिए सबको ही आवाज उठानी पड़ेगी। आज मैं व्हीलचेयर पे हूँ तो मैं बोलूँ सिर्फ तो इतना असर नहीं पड़ेगा, जितना सब बोलेंगे उससे ज्यादा असर पड़ेगा। वी ऑल नो द पावर ऑफ वर्ड्स, तो आवाज उठाना बहुत इम्पोर्टेंट है। प्लस ट्रांसपोर्टेशन की जो दिक्कत है, जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ ही आती है, जाने के लिए कोई है नहीं। मुझे जब कोई एक कैब वाला ये बोल सकता है कि आपको एम्बुलेंस बुक करनी चाहिए कहीं जाने के लिए, जो कि मैं इतनी कॉन्फिडेंट रहती हूँ, एक पेजेंट होल्डर हूँ, पर वो मुझे बोल के जा सकता है और मना कर सकता है अपनी कैब में बिठाने से। तो ऐसे बहुत से रूरल एरियाज में लोग हैं जिनको अपने हक के बारे में नहीं पता है, जो शायद इतने अभी कॉन्फिडेंट फील नहीं करते हैं, इतने कम्फर्टेबल फील नहीं करते हैं बाहर निकलने के लिए। तो उनके लिए तो सबसे डिफिकल्ट हो जाता है बाहर जाना। उनको लगता है कि अब आगे की जिंदगी में क्या करना है, अब क्या करेंगे, क्योंकि बाहर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, बाहर जाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, वो अपनी पढ़ाई कैसे पूरी करेंगे अगर वो उस कंडीशन में है। तो वहाँ गवर्नमेंट को और हम सबको, इवन एज अ सोसाइटी को भी बहुत काम करने की जरूरत है। और ऐसे बहुत से किस्से मैं आए दिन पढ़ती रहती हूँ कि आज एयरपोर्ट पे जहाँ पर सबको इक्वल राइट्स हैं ट्रैवल करने के, आप पे करोगे आप ट्रैवल करोगे, वहां पर एक व्हीलचेयर पे बैठी लड़की को कहा जाता है कि खड़े हो जाओ, नाटक कर रहे हो आप व्हीलचेयर पे बैठे हो तो वो एक क्यों होता है और उसके पीछे क्या रीजन से है, कि एजुकेशन रीजन है कि माइंडसेट रीजन है, वो बहुत एक बड़ा इशू है। और ऐसा हर सोसाइटी में, चाहे वो किसी भी जगह की बात करें, हम चाहे एजुकेटेड लोगों की बात करें, चाहे अनएजुकेटेड लोगों की बात करें, चाहे रूरल अर्बन एरियाज की बात करें, सब जगह ये ऐसे इश्यूज है जिनके ऊपर काम होना बहुत जरूरी है। बिल्कुल, यानी कि लोगों के माइंडसेट को तो चेंज करना जरूरी है ही, साथ ही साथ सुविधाओं का अभाव भी है जो कि शायद बदलना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो हम चाहेंगे हमारे इस सेशन, हमारे इस प्रोग्राम के माध्यम से ये आवाज आगे तक जरूर पहुंचे कि जिन सुविधाओं की जरूरत है वो जरूर दी जाए हमारे डिसेबल्ड जनों को। अंकिता, अब आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। तो अंकिता शर्मा, रनर ऑफ मिस इंडिया व्हीलचेयर 2017, जानना चाहेंगे हमारे फॉलोअर्स, आपके फैंस, आपके विजन के बारे में। आगे का विजन तो यही है कि मिस वर्ल्ड के लिए जाना है, जब भी वो होता है। उम्मीद थी कि वो इस साल ही मार्च में होना था,
जिसके लिए मैं अपनी एंट्री जरूर भेजती, पर क्योंकि कोविड सिचुएशन की वजह से वो भी आगे पुश हो गया है, तो आगे की नोटिफिकेशंस की तैयारी है, जब भी आएगा अपनी एंट्री में जरूर भेजूंगी, और चाहती हूँ कि इंडिया को मैं वहां पर जाकर रिप्रेजेंट करूँ, बहुत दिल्ली तमन्ना है, इसीलिए मिस इंडिया के लिए भी मैं गई थी। आगे विजन लोगों के लिए मेरा यही है, मेरी कम्युनिटी के लिए मेरा यही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अब उस सिचुएशन में देखना चाहती हूँ जहाँ वो ये फील ना करें कि क्योंकि वो डिसेबल्ड है, क्योंकि वो व्हीलचेयर पर हैं, तो वो डिजर्व नहीं करते हैं बाहर जाना, क्योंकि ऐसे बहुत सी सिचुएशंस हो गई हैं जहाँ पर ये स्टेट करा जाता है कि जस्ट बिकॉज आप व्हीलचेयर पे हैं तो यू आर ओनली अलाउड टू गो ऑन एट हॉस्पिटल, सिर्फ आप हॉस्पिटल्स ही जा सकते हैं, आप रेस्टोरेंट्स में नहीं जा सकते, आप क्लब्स में नहीं जा सकते। तो वहाँ का मेरा एक वो बहुत है, विजिबिलिटी मैं चाहती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा हो मेरी कम्युनिटी की, और इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्टेशन को लेकर ज़रूर कुछ हमारी गवर्नमेंट और हम सब मिलकर कुछ कर पाएँ तो बहुत अच्छा रहेगा। बिल्कुल बिल्कुल, और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है इस पे। अब आपसे जानना चाहेंगे कि प्रिंसेस दिया कुमारी फाउंडेशन के इस इनिशिएटिव हमारा राजस्थान सक्षम राजस्थान का हिस्सा बनकर इससे जुड़कर कैसा लग रहा है आपको? बहुत ही अच्छा लग रहा है, मैं शुक्रगुजार हूँ प्रिंसेस दिया कुमारी जी का और फाउंडेशन का और उनकी टीम का कि उन्होंने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया। मेरी हमेशा से कोशिश यही रहती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी आवाज़ पहुँचा सकूँ, अपनी बातें पहुँचा सकूँ और एक अवेयरनेस ला सकूँ, और उस ये मंच वही काम कर रहा है, तो मेरे लिए तो इससे ज़्यादा अच्छी बात कुछ हो ही नहीं सकती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकूँ। तो बहुत ही अच्छा लग रहा है आपसे बात करके और इस इनिशिएटिव का पार्ट बन के। हमें भी बहुत अच्छा लगा अंकिता, क्योंकि आप जैसे लोग हैं वही एक इंस्पिरेशन, एक मिसाल बनते हैं समाज के लिए कि सुविधाएं तो बहुत सारी बहुत लोगों के पास होती हैं, परेशानियां भी बहुत सारी होती हैं, लेकिन इन सबसे लड़कर आगे बढ़ते रहने का जज्बा जो है वो सबसे ज्यादा जरूरी होता है। आपसे बातचीत करके बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा अंकिता, और हमारी सबकी शुभकामनाएं आपके साथ है कि आप इसी तरह से चुनौतियों से लड़ते हुए हमारे देश का नाम भी आगे विश्व पटल पर रोशन कर सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.